नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर पूनम वर्मा। मैं एक होम्योपैथिक कंसल्टेंट हूं और मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करूंगी कफ़ के बारे में, उसकी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगी और कितने प्रकार की होती है खांसी, इसके बारे में भी बताऊंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और लाइक और शेयर का बटन दबाना भी ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, कफ जो होता है यह एक प्रकार का रिफ्लेक्स एक्शन होता है। जैसे हमारी आंखों के पास अगर कोई भी फॉरेन पार्टिकल आ जाता है तो हम तुरंत हमारी आंखें ब्लिंक कर लेती हैं और इस प्रकार से हमारी आंखों की रक्षा हो जाती है। उसी प्रकार से खांसी भी एक तरह का रिफ्लेक्स एक्शन होता है और ये हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को किसी भी इन्फेक्शन से या किसी भी फॉरेन पार्टिकल से बचाने के लिए एक रिफ्लेक्स एक्शन के रूप में होता है। तो और ये जो खांसी होती है ये दो प्रकार की होती है। एक तो सूखी खांसी होती है और दूसरी जो है वो लूज कफ कहलाती है या गीली खांसी कहलाती है, बलगम के साथ होती है वो। सूखी खांसी में एक पतला सा म्यूकस जैसा आता है या नहीं आता है और लूज कफ या गीली खांसी में बलगम आता है। बलगम भी कई कलर का हो सकता है, येलो कलर का, ग्रीन कलर का और चिपचिपा हो सकता है, स्टिकी जैसा या तार की तरह का हो सकता है। तो दोस्तों, मैं ये बलगम की कंसिस्टेंसी के बारे में इसलिए बता रही हूँ क्योंकि कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन इसी के आधार पे दी जाती हैं। तो आगे बढ़ते हैं। होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि खांसी के लिए बहुत ही कारगर सिद्ध हैं। तो सूखी खांसी के लिए जो मेडिसिन है वो सबसे पहले नंबर पे आती है एकोनाइट। अगर आपको एकदम से खांसी आने लगे, जैसे आप ठंडी हवा में बाहर कहीं गए या फिर बाहर गर्मी है, पसीना हो गया और अंदर कहीं ठंडे कमरे में चले गए, उसके बाद फिर बाहर चले गए और एकदम से आपको खांसी आने लगी, तो इसमें एकोनाइट बहुत ही अच्छा रोल करती है। एकोनाइट 30 की आप 2 बूंदें सुबह, दोपहर, शाम को ले लें। आप 3 दिन तक ले लें, 3 से 5 दिन तक आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी इससे। अगर सर्द गर्म के वजह से खांसी हो रही है तो इसमें एकोनाइट का बहुत ही अच्छा रोल है। एकोनाइट 30 लें। नेक्स्ट मेडिसिन है हिपरसल्फ। हिपरसल्फ हम कब लेते हैं? जैसे आप रात में खुले सो गए या फिर ठंडी हवा में गए या ठंडे कमरे में जा रहे हैं, तब आपको खांसी आने लग रही है, तो इसमें हिपरसल्फ बहुत ही अच्छा रोल करती है। हिपरसल्फ 30 लें आप, 2 बूंदे सुबह, 2 बूंदे दोपहर और 2 बूंदे रात को 3 से 5 दिन तक लें। आपकी खांसी इससे ठीक हो जाएगी। अगर खांसी ठंडे कमरे में जाने पर या ठंडे खुले में सोने पर हो जा रही है या सुबह सुबह आपको अगर खांसी बलगम जैसा लग रहा है गले पर, रात में खुले सो गए और गले पर बलगम जैसा जमा हुआ लग रहा है और गले में कुछ फंसा फंसा सा भी लग रहा है, हिपरसल्फ में ऐसा भी होता है इसकी मरीज को कि ऐसा लगता है कि गले में कुछ फंसा फंसा सा है, तो उस कंडीशन में हिपरसल्फ बहुत ही अच्छा काम करती है। हिपरसल्फ 30 लें आप, 3 खुराक, 2 बूंदे, 3 से 5 दिन तक। नेक्स्ट मेडिसिन है नक्स वोमिका। नक्स वोमिका जो बहुत चिल्ली लोग होते हैं, बहुत ठंडे होते हैं, ठंड से जल्दी प्रभावित हो जाते हैं, जैसे रात में खुले सो गए या ठंडे फर्श पे बैठे रह गए 2 से 3 घंटे तक, या किसी मंदिर में गए, वहाँ पे फर्श पे बैठे रह गए काफ़ी देर तक और उसके बाद उनको खांसी आने लगी, तो उसमें नक्स वोमिका बहुत ही अच्छा रोल करती है। नक्स वोमिका 30 लें आप। इस कंडीशन में आप हिपरसल्फ के साथ भी नक्स वोमिका 30 को अल्टरनेट करके ले सकते हैं। जैसे नक्स वोमिका 30 को आपने सुबह लिया और दोपहर में हिपरसल्फ 30 लिया, उसके बाद फिर नक्स वोमिका 30 इसकी 2 बूंदें ली और फिर रात में हिपरसल्फ लिया, तो इस तरह से अल्टरनेट करके आपको लेना है, तो इससे आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। नक्स वोमिका और हिपरसल्फ को अल्टरनेट करके लेना है 3 से 5 दिन तक। दोस्तों, सारी मेडिसिन आपको खांसी के लिए, सूखी खांसी के लिए नहीं लेनी है। जैसे मैंने बताया कि एकोनाइट है, हिपरसल्फ है, नक्स वोमिका है। जिन लक्षणों से आपका लक्षण मिल रहा हो वही मेडिसिन आप लें, एक समय में एक ही मेडिसिन लें। सारी मेडिसिन एक साथ नहीं लेनी है आपको। नेक्स्ट मेडिसिन है ब्रानिया। ब्रानिया आप कब ले सकते हैं? जब आपको
बिल्कुल बहुत खांसी आ रही है और खांसते खांसते आप के चेस्ट में पेन होने लग रहा है और इस वजह से आप अपने चेस्ट को होल्ड पकड़ के खांस रहे हैं, रात में सोते सोते आपको खांसी आने लगी, आपको बार बार उठ जाना पड़ रहा है, सो नहीं पा रहे हैं और ब्रानिया की मरीज को बिल्कुल चुपचाप लेटे रहने में ही आराम रहता है। इसे बिल्कुल चुपचाप बेड पे लेटा रहेगा तो उसको थोड़ा आराम मिलेगा। इस कंडीशन में आप ब्रानिया लें। और जब अगर आपको बहुत ज़्यादा प्यास लग रही है, बिल्कुल लेटे रहने पे ही आराम लग रहा है और खांसते खांसते आपके चेस्ट में पेन होने लग रहा है, बिल्कुल ड्राइनेस है, पूरे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल सूखा सूखा सा है और प्यास बहुत ज़्यादा लग रही है, तो इस कंडीशन में ब्रानिया बहुत अच्छा वर्क करती है। ब्रानिया 30 लें आप, 2 बूंदें सुबह दोपहर शाम को 3 से 5 दिन तक। इससे आपका खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट मेडिसिन है स्पॉन्जिया। अगर आपके एयर पैसेज में, सांस की नली में पूरी ड्राइनेस लग रही है, गले पे खड़खड़ाहट सी हो रही है और रात में ज़्यादा कफ आ रहा है, तो उसमें स्पॉन्जिया बहुत ही अच्छा वर्क करती है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि गले में खड़खड़ाहट सी हो रही है खांसते समय और पूरी सांस की नली में बिल्कुल ड्राइनेस सी लग रही है, तो इसमें स्पॉन्जिया बहुत ही अच्छा वर्क करती है। स्पॉन्जिया 30 लें आप, सुबह दोपहर शाम को 2-2 बूंदें। आप ब्रानिया और स्पॉन्जिया को भी सूखी खांसी में ऑल्टरनेट करके ले सकते हैं। जैसे सुबह आपने ब्रानिया लिया, दोपहर में स्पॉन्जिया, शाम को फिर ब्रानिया और रात में फिर स्पॉन्जिया लिया। 30 में लें आप 3 से 5 दिन तक। इससे आपकी सूखी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अब हम आगे बढ़ते हैं लूज कफ पे। पहली मेडिसिन आती है इपीकॉक। अगर आपका चेस्ट बिल्कुल भरा हुआ है बलगम से और खांसते खांसते लग रहा है कि उबकाई जैसी आ जा रही है या उल्टी जैसी हो जा रही है और खांसते खांसते आपका शरीर पूरा कड़ा सा हो जा रहा है, स्टिफनेस हो जा रही है और चेहरा जो है बिल्कुल लाल सा हो जा रहा है और ऐसा लग रहा है कि खांसते खांसते बिल्कुल सांस नहीं ले पा रहे हैं, सांस रुक ही जाएगी, तो इस कंडीशन में इपीकॉक बहुत ही अच्छा काम करती है। इपीकॉक 30 लें आप, 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम को 3 से 5 दिन तक। बच्चों के केस में इपीकॉक बहुत ही अच्छा काम करती है। अगर बच्चे जो हैं वो उनके चेस्ट बिल्कुल बलगम से भरा हुआ लग रहा है और खांस रहे हैं, खांसते खांसते उल्टी कर दे रहे हैं, रात में उनको बहुत खांसी आ रही है, तो इसलिए आप इपीकॉक 30 आप दें बच्चों को। सुबह और शाम को 2-2 बूंद देनी है बच्चों को, 3 से 5 दिन तक दें, उनकी खांसी एकदम ठीक हो जाएगी। नेक्स्ट मेडिसिन है एंटिमटाट। एंटिमटाट हम कब देते हैं, इसमें भी चेस्ट में बिल्कुल बलगम भरा हुआ रहता है, लेकिन जब खांसते हैं तो बहुत ही कम कफ आता है, तो इस कंडीशन में एंटिमटाट का बहुत ही अच्छा रोल है। खड़खड़ाहट जैसी आवाज़ आती है खांसते समय, ऐसा लगता है खड़खड़ाहट सी आवाज़ आ रही है, लेकिन कुछ भी कफ में बलगम में कुछ भी आ नहीं रहा है, खांसी में कुछ भी कोई बलगम नहीं आ रहा है, तो इस कंडीशन में एंटिमटाट का अच्छा रोल है। एंटिमटाट में भी उबकाई जैसी आती है और उल्टी जैसी आ जाती है, आप एंटिमटाट को इपीकॉक के साथ अल्टरनेट करके भी ले सकते हैं। सुबह दोपहर शाम रात करके एंटिमटाट को 30 को आपने मॉर्निंग में ले लिया, फिर दोपहर में आप इपीकॉक 30 ले लें, उसके बाद फिर शाम को एंटिमटाट 30 ले लें और रात में फिर इपीकॉक 30 ले लें। इस तरह से करके आपको अल्टरनेट करके 3 से 5 दिन तक लेना है। ये हो गई लूज कफ के लिए मेडिसिन। नेक्स्ट है पल्सेटिला। पल्सेटिला का भी लूज कफ में बहुत ही अच्छा रोल है। पल्सेटिला के कफ में प्यास नहीं लगती है और जो नोज है, नोज में ग्रीन येलो कलर का डिस्चार्ज नोज से आएगा और इवनिंग में ड्राई कफ रहेगा, मॉर्निंग में लूज कफ रहेगा और ओपन एयर खुली हवा में जाने पे मरीज को अच्छा लगेगा, खांसी में भी आराम मिलेगा। तो पल्सेटिला इस कंडीशन में बहुत ही अच्छा वर्क करती है। पल्सेटिला की 30 की ले आप 30 पोटेंसी में लें, सुबह दोपहर शाम 3 खुराक, 2-2 बूंदें लेनी है 3 से 5 दिन तक। तो इस तरह से आपकी लूज खांसी आ रही है, लूज कफ आ रहा है, वो पल्सेटिला 30 से ठीक हो जाएगा। दोस्तों हमेशा मैं ये कहूँगी कि आपको सारी मेडिसिन एक साथ नहीं लेनी है। जिन लक्षणों से आपका जो मेडिसिन आपके लक्षणों से मैच कर रही है वही मेडिसिन लें। अब मैं एक कॉम्बिनेशन बताने जा रही हूँ। 3 मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है, एकोनाइट 200, हिपोसल्फ 200 और स्पॉन्जिया 200 का। अगर आपको ऊपर बताई गई जितनी दवाएं मैंने बताई हैं अभी तक, उनसे खांसी आपकी नहीं खत्म हो रही है, तो ये कॉम्बिनेशन आप ज़रूर रखें। इससे आपकी खांसी चाहे वो सूखी हो चाहे वो लूज हो,
दोनों ही ठीक हो जाती है इससे। आपको ये कॉम्बिनेशन बना के रखना होगा। एक खाली शीशी लें, उसमें एकोनाइट 200 की का 30 ml ले लें, और हिप्पस 200 का 30 ml ले लें, और स्पॉन्जिया डोस्टा का 200 का 30 ml ले लें, और एक खाली शीशी में इन तीनों को मिला लें, उनके बराबर बराबर मात्रा में। और इस कॉम्बिनेशन से आपको 2-2 बूंदें 3 बार सुबह दोपहर शाम को लेनी है, 3 से 5 दिन तक। आपकी किसी भी तरह की खांसी है, चाहे वो सूखी हो चाहे वो लूज हो, वो ठीक हो जाएगी। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूज़न है तो आप इसके लिए किसी भी होम्योपैथिक कंसल्टेंट से कंसल्ट कर सकते हैं, या आप मुझसे भी कंसल्ट कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में जाके कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो, पूछ सकते हैं। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में आप ज़रूर बताएं, और लाइक और सब्सक्राइब का बटन दबाना भी ना भूलें।